हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर सत्यप्रकाश, होम्योपैथिक फिजिशियन। मैं होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताने जा रहा हूं। एकोनाइटम नेपलस, शॉर्ट में इसको एकोनाइट कहते हैं। दिस इज एकोनाइट। एक क्यूट और रिसेंट केस के लिए एकोनाइट बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। एकोनाइट देने के लिए हमें इसका कॉजेशन जानना पड़ेगा, जो कि पहला कॉजेशन है सडन, मतलब अचानक, फियर, फ्राइड, चेक्ड परस्पायरेशन और एटमॉस्फेरिक चेंजेस। अचानक अगर किसी को कुछ भी होता है, मान लीजिए कि हेडक होता है, कान में दर्द हो जाता है, पेट में दर्द हो जाता है, विथ रेस्टलेसनेस, बेचैनी अगर है, फियर है, तो मेडिसिन होगा एकोनाइट। एकोनाइट फीवर का भी बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इन केस ऑफ एकोनाइट जो फीवर होगा, स्किन ड्राई होगा, हॉट होगा, स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई होगा और टेम्परेचर ज़्यादा होगा। साथ में क्या होगा, बर्निंग थर्स्ट फॉर लार्ज क्वांटिटी ऑफ कोल्ड वाटर होगा। बुखार के साथ साथ बहुत ज़्यादा प्यास लगेगा। साथ साथ में क्या होगा, इंटेंस रेस्टलेसनेस रहेगा, बहुत ज़्यादा बेचैनी होगा, पेशेंट को बहुत ज़्यादा बेचैनी होगा और फियर भी रहेगा, डर लगेगा। बुखार के साथ साथ बेचैनी और डर। डर ऐसा होगा कि प्रिडिक्ट्स द डेट ही विल डाई। पेशेंट बोलेगा कि हम इस समय मर जाएंगे। तो इस सिचुएशन में एकोनाइट काम करेगा। एकोनाइट पेन का भी बहुत बड़ा दवा है। किसी को अगर पेन, कहीं भी पेन हो गया, अब वो पेन कैसा होगा, इनटॉलरेबल पेन, मतलब असहनीय पेन। अगर वो पेन अचानक हुआ है, असहनीय है और वो मध्य रात्रि में बढ़ जाता है, तो मेडिसिन होगा एकोनाइट। इट इज ए गुड मेडिसिन फॉर अचानक अचानक किसी को सर्दी हो गया, जुकाम हो गया, अचानक ड्राफ्ट ऑफ कोल्ड एयर के कारण, मतलब ठंडी हवा लगने के बाद अचानक किसी को सर्दी, खांसी, जुकाम, बहुत ज़्यादा छींक आने लगता है, तो मेडिसिन होगा एकोनाइट। बैड इफेक्ट ऑफ चेस्ट परस्पायरेशन, मतलब किसी का पसीना अचानक रुक गया। सपोज कोई गर्मी के सीजन में, गर्मी का सीजन है, पसीने से लथपथ हो गया और अचानक एसी में चला गया, तो उसका पसीना क्या हो गया, चेक्ड हो गया। इसके बाद अगर उस पेशेंट को बुखार हो सकता है, सर्दी हो सकता है, खांसी हो सकता है, तो मेडिसिन होगा एकोनाइट। इट इज ऑल्सो गुड मेडिसिन फॉर डायरिया, बट वो डायरिया है वो गर्मी के दिन का होना चाहिए। अगर कोई बहुत ज़्यादा धूप में काम किया, सडन उसको डायरिया हो गया, तो मेडिसिन एकोनाइट बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। और एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सिम्टम है रिटेंशन ऑफ यूरिन इन इन्फेंट्स आफ्टर चाइल्ड बर्थ। चाइल्ड बर्थ के बाद अगर किसी बच्चे में यूरिन पास नहीं हो रहा है, तो मेडिसिन है एकोनाइट। एक तो हम ये कहना चाहेंगे कि डरने की क्या बात है जब एकोनाइट अपने साथ है।